نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمین یا رب العالمین. اور آپ دیکھیں گے آج کے سبق کے اندر جو پہلا پارٹ ہے کچھ نشانیاں بتائی ہیں اپنی قدرت کی, اس چیز پر دلالت دی ہے کہ باعث بعد الموت ہے اور اللہ تعالی مرنے کے بعد زندہ کر سکتا ہے, اس کی طاقت ہے, اس کی قدرت ہے. جو رب یہ سارے کام کر سکتا ہے کیا وہ مردہ کو دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ ٹھیک ہے, تو جو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں نا وہ دکھا کے, اللہ کی قدرتیں اللہ تعالیٰ نے دکھائیں اور پھر اس کے بعد انسان کو یہ بات سمجھا دی کہ یہ ذہن سے نکال دو کہ مرنے کے بعد جینا نہیں ہے. یاد رکھیے جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے ان کا کام کوئی یہ نہیں تھا کہ سڑکیں بنوائیں, ان کا کام نہیں تھا بریجز بنوائیں, ان کا کام نہیں تھا کہ قومی مسائل کو حل کریں یا حکومتیں قائم کریں یا ووٹ لیں یا کوئی اور معاشی مسائل کے اوپر کوئی بحث کریں, بلکہ ان کا کام یہ تھا کہ لوگوں کو یہ سمجھا دیں کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, یہ زندگی ختم نہیں ہو جانی. زمانے بدلتے رہیں گے, چاہے وہ 21ویں صدی ہو, چاہے وہ 10ویں صدی ہو, چاہے وہ 5ویں صدی ہو, چاہے انسان غاروں میں رہتا ہے یا چاند تک پہنچ گیا ہے, ایک مسئلہ ایسا ہے جو اس کا حل نہیں آج تک ہو سکا اور وہ ہے موت کا مسئلہ. اور اس بارے میں سائنس بالکل خاموش ہے, وہ نہیں آپ کو بتا سکتی کہ مرنے کے بعد کیا ہے. یہ تعلیم صرف اللہ نے دی ہے اپنے پیغمبروں کے ذریعے اور انسانوں کو اعلان کر کے بتا دیا, سمجھا دیا, منادی کر دیا. جیسے پرانے زمانے میں لوگ منادی کیا کرتے نا, کسی جگہ پہنچتے تھے تو وہاں پہ کہتے تھے یہ خطرہ ہے تو لوگوں ہوشیار ہو جاؤ, لوگوں کوئی دشمن آ گیا, یا یہ آپ کے آج کل منادی کرتے ہیں بریکنگ نیوز, بریکنگ نیوز, تو فلاں طوفان آ رہا ہے یا کیا ہے, یا سائرن بجنے لگتے ہیں. پہلے زمانے میں ایسے ہوتا تھا تو خطرے سے الرٹ کرتے تھے نا لوگوں کو. یہی کام پیغمبروں کا تھا کہ وہ اس خطرے سے الرٹ کر رہے ہیں کہ لوگوں مرنے کے بعد کھڑے ہونا ہے, حساب دینا ہے, اللہ نے پوچھنا ہے. تو تمہارا ایک خالق ہے, اس کی مان کے چلو, زندگی موت پہ ختم نہیں ہو جانی. تو اب یہ چیز تھی جو کہ پیغمبروں کا کام تھی, لیکن پہلے زمانے میں بھی جو سوئے تھے وہ جاگنے سے انکار کر رہے تھے. پیغمبر تو سوتوں کو جگانے کے لیے آئے تھے نا, لیکن وہ نہیں جاگنا چاہتے تھے, اسی لیے وہ جھٹلا دیتے تھے کہ ہم نہیں مانتے مرنے کے بعد اٹھنا ہے, ہم نہیں جانتے یہ بات, ہم نہیں بلیو کرتے, کیونکہ جاگنا نہیں چاہتے تھے نا. اور آج بھی یہ مسئلہ ہے, لوگ منہ سے چاہے نہ کہیں, مسلمان چاہے منہ سے نہ کہیں کہ مرنے کے بعد زندہ ہونا میں نہیں مانتا, لیکن وہ اس بات کو سننا نہیں چاہتا, وہ جاگنا نہیں چاہتا, وہ سونا چاہتا ہے. اس حقیقت کو کسی دور میں بھی اکثریت لوگوں کی ماننے کو تیار نہیں ہوئی یا سوچنے کو تیار نہیں ہوئی. اور یہ وہ مسئلہ ہے جس کو حل کر ہی نہیں سکے. دیکھے نا, چاہے کوئی بھی اور مسئلے ہیں نا, دیکھے چاہے مہنگائی کا مسئلہ ہے, پاپولیشن کا مسئلہ ہے, اور تعلیم کا مسئلے ہیں, علاج کے مسئلے ہیں, یہ مسائل ہیں. ہو سکتا ہے کہ ہر ایک کوئی ان سے واسطہ نہ پڑے اس مسئلے سے کو پیچھا. مسئلہ نہ ہمارے ملکوں میں مثال کے طور پہ تعلیم کا مسئلہ ہے, یہاں پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب کسی اور ملک کے اندر علاج کا مسئلہ ہے, کسی اور ملک میں علاج مفت ہے. وہ تو یہ چیزیں ہیں کہ کسی جگہ مہنگائی ہے, کسی جگہ نہیں ہے, لوگ آرام سے رہ رہے ہیں. تو یہ ایسے مسائل ہیں جو ہو سکتا ہے دنیا میں کہیں تو کسی کو درپیش ہوں, لیکن کہیں نہ درپیش ہوں. لیکن موت کا مسئلہ ایسا ہے
कि चाहे कोई थर्ड वर्ल्ड कंट्री में रहता है, अफ्रीका में रहता है, अमेरिका में रहता है या कहीं भी रहता है, उसको ये मसला दरपेश है। और मौत के बाद जो जिंदगी है हर एक को दरपेश है, ये जवाबदेही हर एक को करनी है। इसलिए ये बात बार बार कुरान में आती है कि क्यों नहीं यकीन करते, क्यों नहीं मान जाते, क्योंकि इंसान जब ये बात मान जाता है, उसको इसका यकीन हो जाता है, तो बिलीव मी उसकी जिंदगी में एक इनकलाब आ जाता है। वो बंदा रहता ही नहीं, वो इंसान नहीं रहता। सूरह रहमान में हमने पढ़ा ना, वो मन खाफा मकाम रब्बी जन्नतान, जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरा, तो जिसको ये यकीन ही नहीं अल्लाह के सामने खड़े होना, उसने क्या डरना। डरेगा वो ही जिसको ये यकीन होगा कि हाँ मैंने खड़े होना, एक दिन है मेरी पेशी अल्लाह की अदालत में, वो दुनिया की अदालत जैसी नहीं, वो इतनी हल्की नहीं है, वो अजीम रब की अदालत है जो दिलों के भेद जानता है, जो मेरे सारे कच्चे छट्टे खोल के रख देगा। तो आप सोचेंगे वो कितना डरेगा। यही अल्लाह ताला चाहते हैं और इसी से जिंदगियां संवरती हैं। इसलिए यहाँ पे दलाइल दिए गए, फरमाया अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 57 से, नहनु खलकनाकुम, हमने पैदा किया तुमको, हमने, और उसके बाद फिर आया खलकना में भी हम है और नहनु में भी हम है, फलौला तुसद्दिकून, फिर तुम क्यों नहीं तस्दीक करते, किस चीज की नहीं तस्दीक करते। देखें पहली पैदाइश को तो कुफारे मक्का भी मानते थे, वो ये नहीं कहते थे कि पहली दफा कोई नहीं पैदा हुआ, हमें अल्लाह ने नहीं पैदा किया। जब उनसे पूछा जाता था, कुरान कहता है जमीन आसमान किसने पैदा किया, तुमको किसने पैदा किया, कहते थे अल्लाह ने करा। तो जब तुम मानते हो कि पहली दफा अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया था, वही था पैदा करने वाला, तो दोबारा क्या नहीं पैदा कर सकता वो, नऊज़ु बिल्लाह, क्या वो पैदा करना भूल गया। फिर क्यों नहीं तस्दीक करते, यानी क्यों नहीं फिर ईमान ले आते, फिर क्यों नहीं सच मान लेते इस बात को कि बास बादल मौत है। दूसरा इसका माना यह भी हो सकता है कि जब हमने तुम्हें पैदा किया, फलौला तुसद्दिकून, फिर तुम क्यों नहीं इस सच्चाई को मानते कि तुम्हारा रब भी अल्लाह ही है, इबादत के लायक भी अल्लाह ही है, फिर तुम अल्लाह के ऊपर ईमान क्यों नहीं ले आते। दोनों माने, अफराई तुम मा तुम नू, तुम देखते हो उसको जो तुम नुतफा टपकाते हो, जो मनी का कतरा तुम डालते हो, एक मर्द एक औरत के रहम में जो मनी टपकाता है, अंतुम तखलुकूना हु अम नहनु अल-खालिकून, क्या तुम पैदा करते हो इसको या हम हैं पैदा करने वाले। देखें कितने सारे कतरे हैं मनी के जो औरत के रहम में टपकाए जाते हैं, मगर कितने ही सारे हैं जो खत्म हो जाते हैं। कोई एक होता है जो तखलीक पाता है, वो तखलीक कौन कर रहा होता है, क्या उस नुतफे से एक इंसान बनाना ये तुम्हारा काम है या ये हम करते हैं। ये सवाल है, जैसे सूरह रहमान में सवाल किए गए थे ना, इसी तरह यहां पे भी सवाल है। वहां पे फबा भी यही आलाय रब्बी कुमा तो कजीबान था, यहां पे भी कई सवाल आएंगे। तो फिर जब सवाल आए ना, तो उनके जवाब देने जरूरी होते हैं। बिल्कुल अंधे बहरे होके आयते नहीं सुननी चाहिए। अल्लाह ताला पूछ रहे हैं तुम तखलीक करते हो या हम करते हैं, इसका जवाब बताओ। तो इंसान कहे बल अंत या रब्बी, बल्कि तू करता है या रब, ऐ हमारे रब तू ही करता है, ऐ मेरे रब तू करता है, हम नहीं करते, हम तो बेबस और मजबूर हैं। अल्लाहु अकबर। अब देख लें कि इंसान अपने लिए औलाद खुद पैदा नहीं कर सकता, अगर ऐसा कर सकता होता तो इस दुनिया में कोई बे औलाद ना होता। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। मियां और बीवी बिल्कुल ठीक होते हैं फिर भी औलाद नहीं होती, तो क्या मनी के कतरे से औलाद होती है, अगर उससे होती होती तो फिर भी कोई बे औलाद ना होता। मर्द टपकाता है वो कतरा लेकिन औलाद नहीं आ रही। इसमें पीछे देखें फिर के हाथ किसका,
जब तक अल्लाह का इज़्ज़त ना हो। तो अंदाजा करो कि तुम अपना वजूद भी खुद नहीं अपने आप को दे सकते, खुद नहीं बन सकते। कोई कितनी शौक रखता हो, चाहत रखता हो, कोशिश करता हो, लेकिन वो अपने लिए एक औलाद तख्लीक नहीं कर सकता। इसी वजह से चाहे काफिर भी हो, वो ये नहीं कहता ये बच्चा मैंने पैदा किया, नहीं कह सकता। तो जिनके पास हैं वो भी हम्बल रहें कि अल्लाह ने दिया तो उसकी अमानत है। जिनके पास नहीं है वो भी ये सोचें कि ये अल्लाह का फैसला है, क्योंकि ये इंसान के हाथ में नहीं है, ये तो इंसान के का इस पे कोई इख्तियार ही नहीं है। तो तुमने अपने आप को फिर क्या समझ लिया? इंसान अपने आप को भी सोचे कि एक दिन मैं भी क्या थी, एक मनी का कतरा, तो मुझे किसने तखलीक दिया, किसने तखलीक किया मुझे? मेरे माँ बाप ने किया, उनका तो कोई जोर नहीं था, अल्लाह ने। तो उस रब का कितना बड़ा एहसान है तुम पे कि किस चीज से तुम्हें क्या बना के रख दिया उसने, उसका ये एहसान ही सोच लो तो क्या कभी सर उठा सकते हैं उसके आगे? नहनु कद्दरना बैनकुमुल मौत, हमने मुकद्दर कर दी तुम्हारे दरमियान मौत, यानी हमने तकसीम कर दी। इंसान तो अपनी ना पैदाइश पर कादिर है और ना ही अपनी मौत पर कादिर। आप देखते हैं कि कोई ऐसा होता है जो माँ के पेट में ही मर जाता है, कोई छोटा सा बच्चा होता है तब मर जाता है, और कोई 100 साल का भी हो जाता है, एड़ियां रगड़ रहा होता है बिस्तर पर, अस्पतालों में लोग मौत मांग रहे होते, मौत नहीं आती। लोग उनका जो वक्त लिखा हुआ है उसी पर आनी है। तो हमने तकसीम की है, ये ऐसे लगता नहीं है कि तकसीम हुई भी है, किसी को 50 साल मिल गए, किसी को 40 मिल गए, किसी को 20 मिल गए, किसी को 5 मिल गए, किसी को 100 मिले हैं, ये अल्लाह की तकसीम है। फिर हम क्यों ऐसा कहते हैं हाय ये क्यों चला गया, अभी तो इसका जाने का वक्त ही नहीं था। हम कौन होते ये कहने वाले? अरे फलां तुम क्यों नहीं चले गए इसकी जगह, माँ तू क्यों बैठी रह गई और तेरी बेटी क्यों चली गई? किसी के हाथ में ये तकसीम नहीं है, ना जिंदगी कोई दे सकता ना मौत कोई दे सकता। जब ये अल्लाह के फैसले हैं तो फिर इन पर इतराज कैसा, फिर इन पर शिकायत कैसी? क्यों शिकवा है? शिकायत अल्लाह से है कि क्यों नहीं करता, वो जो चाहे करे, फहालुन लिमा युरीद, वो जो चाहता है करता है जो चाहे। और मौत वो हकीकत है जिससे इंसान का फरार नहीं है। कितने ही लोग दुनिया में आए और उन्होंने कोई नुस्खे निकालने की कोशिश की कि कोई आबे हयात मिल जाए, ऐसा पानी के जिसको पी कर हमेशा की जिंदगी मिल जाए, लेकिन उनको हमेशा की जिंदगी नहीं मिल सकी, मौत ने दबोच लिया। मौत वो हकीकत है जिससे चाहे बादशाह है, चाहे अंबिया है, या कोई फकीर, कोई नहीं फरार पा सका। हम कैसे फरार हो सकते हैं? एक दिन तो पकड़े जाओगे ना, लेकिन ये जहन में रखना कि जब पकड़े जाओ तो ऐसे ना पकड़े जाना जैसे मुजरिम कानून से भागा होता है, तो एक दिन उसको पुलिस पकड़ लेती है फिर कैसा होता है? वो सोचता है मैं भागता ही रहूंगा, कभी पुलिस मुझे पकड़ ही नहीं सकेगी। लेकिन एक दिन जब वो पुलिस के हाथ आ जाता है तो उसकी हालत क्या होती है, और किस तरह उसको ले जाया जाता है, वो मंजर जरा सोच ले। ये उन लोगों का हाल है जो भागते हैं जुर्म करके, और सोचते हैं कि पकड़ा नहीं जाऊंगा। और वो लोग जो दुनिया में भी कानून के वफादार होते हैं, अच्छे सिटीजन बन के रहते हैं, उनके लिए फिर कैसा होता जब उनके लिए कोई उनको कहीं वेलकम किया जाता, तो कैसे किया जाता? इसलिए हमें वो जिंदगी गुजारनी है कि जिस दिन मौत के फरिश्ते आए तो हम भागे हुए मुजरिमों की तरह ना हो जो अल्लाह से भाग रहे थे,
जो अल्लाह के कानून से भाग रहे थे, जो अल्लाह के अहकामात से दूर भाग रहे थे, बल्कि वो हों जो मान के जिंदगी गुजार रहे थे। अब जाने का वक्त आया तो हंसी खुशी चलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह से मुलाकात को पसंद करता है, अल्लाह भी उससे मुलाकात को पसंद करता है। अल्लाह से मुलाकात को पसंद करना क्या है कि मोमिन ये जानता है कि मौत वो चीज है जिससे ही अल्लाह की मुलाकात हो सकती है। उसको जब फरिश्ते आके खुशखबरियां देते हैं तो उसकी रूह चाहती है कि अल्लाह से मुलाकात करे। और फरमाया जो अल्लाह से मुलाकात को पसंद नहीं करता, अल्लाह भी उससे मिलना पसंद नहीं करता। इसका मतलब ये नहीं कि इंसान मौत की चाहत रखे कि अभी मौत आ जाए, लेकिन ये याद रखें कि जो अल्लाह से मोहब्बत करता होगा ना, उसको मौत से डर नहीं लगता, क्योंकि उसको पता है कि इस दरवाजे से गुजर के ही अल्लाह से मिलना है। इस दरवाजे से गुजरे बगैर चारा नहीं है, अल्लाह से मुलाकात नहीं हो सकती। तो जो जिसका महबूब अल्लाह है, वो कहता है ये तकलीफ है अभी तो कोई नहीं, इस तकलीफ से भी गुजर जाऊंगा, लेकिन मेरी मेरे महबूब से मुलाकात तो हो जाए, मेरे रब से मेरी मुलाकात हो जाएगी। आप देखें कि जिसको दुनिया में किसी से मोहब्बत होती है, फिर वो उस मोहब्बत से मिलने के लिए, उसे मुलाकात के लिए क्या क्या जतन नहीं करते, क्या क्या काम नहीं करते, मुशक्कतें नहीं उठाते। जिसको अल्लाह से मुलाकात अजीज हो, महबूब हो, फिर उसको मौत क्या बुरी लगेगी। वो तो कहेगा आनी है एक दिन, मगर बस अल्लाह तो मुझसे राजी होना। तो अल्लाह ताला तकसीम करते हैं, उसकी तकसीम पे भी हमेशा राजी रहें। ये ना सोचें कि हाँ ये इस वजह से ये हुआ क्योंकि ये हो गया, क्योंकि इसको फलां बीमारी हो गई थी इसलिए हुआ, इसको मौत आई, फलां एक्सीडेंट हुआ था इसलिए इसको मौत आई। नहीं, अल्लाह ने इतनी ही उसकी तकसीम में इतनी ही साल लिखे हुए थे, और इतने ही दिन और इतने ही महीने, इतने ही सेकंड, इतने मिनट लिखे हुए थे बस। वमा नहनु बिमसबूकीना अला अन नुबदिल अमसालकुम। ये देखें ये वाली आयत आगे के साथ नहीं जुड़ी हुई है, इसका ताल्लुक है अगली आयत से। और नहीं हम हारने वाले, नहीं हम मगलूब होने वाले इस पर के हम बदल डालें तुम्हारी शक्लों को। हम हारने वाले नहीं है, हम ये नहीं कि कोई अल्लाह को नऊज़ुबिल्लाह कोई अल्लाह को बेबस कर देगा कि वो नहीं कर सकता। नहीं, अल्लाह कर सकता है, हम हारने वाले नहीं है इस बात पर कि हम बदल डालें तुम्हारी शक्लों को। यानी जो तुम्हारी आज शक्ल है उसकी उस जैसी कोई और शक्ल में तुम्हें उठाए अल्लाह, यानी कयामत के दिन। अगर कयामत के माना लिया जाए तो भी एक माना बनता है, और अगर दुनिया का लिया जाए तो एक और तफसीर है। तो अगर कयामत का माना लिया जाए कि वहां पे शक्लें बदलने की बात हो रही है, तो कयामत के दिन इंसान की शक्ल क्या होगी वो नहीं जानता। क्या वो चींटियों की हालत में उठेगा, क्या वो अंधा होके उठेगा? और उसका जिस्म, तो वो तो आपको पता है ना कि जिस्म तो ये वाला जिस्म नहीं होगा ना, ये तो जिस्म जरा सी आग नहीं बर्दाश्त करता। वो पता है अल्लाह ताला माफ फरमाए, जो लोग जल जाते हैं फिर तो वो उनके बचने के चांसेस नहीं रहते, थर्ड डिग्री बर्न जब हो जाते हैं तो वो दम तोड़ जाते हैं, नहीं सर्वाइव कर पाते। तो अब अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम बदल डालें शक्लों को, यानी कयामत के दिन एक और जिस्म अल्लाह ताला अता फरमा देंगे जो जहन्नुम की आग को भी बर्दाश्त कर सकेगा और जन्नत की नियमतों को भी बर्दाश्त कर सकता है, जो बूढ़ा नहीं होगा, जिसको मौत नहीं आएगी। वरना तो जन्नत को देख के इंसान इतना खुश हो जाता कि खुशी से मर जाता जब उसको कहा जाता कि ना मौत है, ना बुढ़ापा है, ना बीमारी है, ना कोई गम है, ना कोई है, हमेशा हमेशा तो यही रहना है। तो वो इन नियमतों को देख के खुशी से मर जाता अगर मौत होती। हमारे जिस्म जो है ये ना तो बहुत बड़ी खुशी को बर्दाश्त कर सकते हैं, ना बहुत बड़े गम को बर्दाश्त कर सकते हैं। और जहन्नुमी तो वैसे ही मर जाते, आग इतनी शदीद आग, उसकी तो एक धुएं से, एक उसकी स्टीम से ही मर जाते, आग में जाना तो बात की बात है। तो अल्लाह ताला वहां पे जिस्म बदल देगा, ऐसे जिस्म जिसके अंदर इतनी
कैपेबिलिटी होगी कि ये सब चीजों को बर्दाश्त कर सके। इसी वजह से तो जिल्द आएगी और चली जाएगी और नहीं आएगी और फिर वो खत्म हो जाएगी और फिर नहीं आएगी, मौत तो आ नहीं रही होगी वहां। तो तुम ये समझते हो कि मैं हरा दोगे, तुम ये समझते हो कि हम पकड़ नहीं सकते तुम्हें, तुम ये समझते हो कि आजिज कर दोगे अल्लाह को। या तुम ये समझते हो कि अल्लाह किसी को कैसे मौत देगा, कोई कहीं जाके छुप जाएगा। अगर पिछली बात से इसको रिलेट किया जाए तो अल्लाह कैसे मौत देगा, वो कोई जाके छुप जाए, कोई जाके कहीं फरार हो जाए। दुनिया में तो ठीक है, कानून से फरार हो जाते हैं और ढूंढते रहते हैं, मुल्क बड़े बड़े मुल्क ढूंढते रहते हैं और वो उनसे चीजें नहीं मिलती, कोई जहाज डूब गया और वो सैटेलाइट से देखते जा रहे हैं नहीं मिल रहा, लोग तलाश कर रहे हैं नहीं मिलता, कई मुजरिमों को तलाश करते नहीं मिलते। तो क्या तुम समझते हो कि अल्लाह ताला तुम्हें मौत देने से आजिज है कि तुम कहीं भाग जाओगे, कुछ पी लोगे, कुछ खा लोगे, कुछ ऐसी दवाएं याद कर लोगे कि मौत से बच जाओगे, चांद पे चले जाओगे, मार्स पे चले जाओगे, किसी सैटेलाइट में बैठ जाओगे तो मौत से बच जाओगे? ऐसा नहीं होगा। और फिर दूसरा मैंने आपको जो बताया कि अनुबदिला अमसालकुम, इसकी अगर दुनिया की तफसीर इस मुताबिक जो तफसीर है दुनिया को रख के कहा गया है, तो यानी तुम क्या समझते हो कि तुम हरा दोगे अल्लाह को? नहीं हरा सकते इस बात पर कि अल्लाह बदल दे तुम्हारे जैसों को, यानी तुमको ले जाए और तुम्हारी जगह दूसरी कौम ले आए। तुम अल्लाह के नाफरमान हो और अल्लाह की नहीं मानते तो अल्लाह तुम सबको हलाक करके औरों को उठा खड़ा करे। और इसकी कई मिसालें आपने देखी हैं कुरान में, कैसे कौमें वाइप आउट हो गई, मिट गई, उनके नामो निशान नहीं रहे, कोई एक बंदा नहीं रहा उनमें कि जो कुछ बता सके। पता नहीं कितनी कौमें आई और कितनी चली गई, आज भी लोग खुदाई करते हैं और नीचे आसार हैं कौमों के, कि कितनी बड़ी बड़ी तहजीबें थी जो दफन हो गई जमीन में। कुरान में उनका तज़किरा नहीं है और ना ही उनका कोई बताने वाला है। तो आज कहीं मोहनजोदड़ो हड़प्पा में जाके देखें तो वहां पे जो आसार मिलते हैं, जो आसार कदीमा है, कैसे घर बने हुए हैं, कैसे उनकी चीजें हैं, जो सब चीजें उनकी बता रही हैं कि कितने सिविलाइज थे, लेकिन अल्लाह ने सबको मिटा दिया और उनकी जगह और ले आए। अल्लाह ताला को ये परवाह नहीं है कि ये कितने सारे लोग हैं, ये कितने सिविलाइज हैं, अगर इनको हटा दूंगा तो क्या होगा। नहीं, तुम जैसों को ले जाए और तुम्हारी जगह औरों को बदल दे, सबसे चूट कर देना। وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ, اور نئے سرے سے ہم پیدا کریں تم کو اس میں جو تم نہیں جانتے, تمہیں یہ بھی نہیں پتا کہ کیسے ہم تمہیں ہٹا کے اور تمہیں پھر اس کے بعد کس حالت میں دوبارہ کھڑا کرتے ہیں, تم نہیں جانتے, تمہیں پتا بھی نہیں ہوگا کہ ہم تمہیں پھر کیا بنا دیں, کیا تمہاری صفات ہوں, کیا تمہاری شکل و صورت ہو, جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ قیامت کے دن اگر چونٹیوں کی شکل میں کوئی اٹھے, کیا انسان کا پھر کوئی زور ہے اس پہ, کیا اس کا کوئی فیصلہ اس سے پوچھا جائے گا, کیا اس کا کوئی اختیار ہوگا اس میں, کون سی شکل میں اللہ بنا دے اس کی مرضی, سر کے بل چلا دے, سر نیچے پیر اوپر ہوں اس کی مرضی, انسان اس میں بے بس ہے, تمہیں پتا بھی نہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ تمہیں کس حالت میں اٹھا کے کھڑا کر دے, تم جانتے بھی نہیں ہو, جو وہ چاہے کر دے, انسان ڈرتا نہیں ہے اس بات سے کہ اللہ مجھے کیا سے کیا بنا دے, اگر میں آج ایک انسان کی صورت میں بیٹھی تو یہ اس رب کی مہربانی ہے مجھ پر, میرا کوئی ایسا زور نہیں ہے کہ میں نے کہا تھا, میں نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی تھی, میں نے کوئی درخواست نہیں کی تھی, مجھے انسان ہی بنایا جائے اور وہ چاہے تو اس کے بعد بھی کچھ اور چیز بنا دے۔